तो दोस्तों ऐसा ही देख सकते हैं, कोई चीज़ फेंके जा रही थी तो ये बच्चा उसके लिए पकड़ने के लिए काफ़ी ज़्यादा मेहनत करता है। तो देखते हैं इसके लिए ये चीज़ हाथ आ पाती है नहीं, जब तक आप लोग वीडियो को लाइक कर दो। तो देखो भाई वो चीज़ उसने पकड़ ली और चलते हैं भाई के पास, देखते हैं क्या निकलता है। तो भाई के पास हम आ चुके हैं और देखते हैं इसमें क्या निकलता है। बड़ी वाली तो क्या है भाई इसमें? पैसे। भाई बता रहा है, देखो इसमें पैसे और नारियल है भाई। ओ भाई देखना कुछ निकला भाई, 50 रुपये निकले। और वीडियो अच्छी लगी हो तो वीडियो को लाइक करके हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर दो।